ये पीसी बिल्ड कोई नॉर्मल पीसी बिल्ड नहीं रहने वाला है। ये एक परफॉर्मेंस मशीन है जिसमें आप सारे टास्क इजीली कर पाओगे। इंटेल i9-14900KS दुनिया का फास्टेस्ट डेस्कटॉप प्रोसेसर, 32GB DDR5 रैम, किंगस्टन 1TB SSD स्टोरेज, गीगाबाइट B760M GAX मदरबोर्ड, कूलर मास्टर 750 with 3 पावर सप्लाई, गीगाबाइट गेमिंग 240 आइस लिक्विड कूलर, RTX 4000 ADI जनरेशन, 20GB ग्राफिक कार्ड, 4K 8K एडिटिंग, गेम डेवलपमेंट, AI एंड मशीन लर्निंग सब पॉसिबल है। इंक्वायरी के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप करें।